Hello my students, so presently we are learning our sixth science chapter, how things change. Okay, so change ka meaning hindi mein humne bola, change ko humne hindi mein parivartan kehte hai. Okay, like if you are looking around us, hamara charon taraf dekhe to, hamara aju baju mein dekhe to, we can find a lot of changes. It occurs all the time in the world around us, like day changes into night. If you are keeping eyes open, it will change into water. Water evaporates and it will become water vapor. A bud change into flower. Plant grows. Weather changes. If you are burning a paper, it will change into ash. So, these all are some kind of changes. It happens all the time around us. Okay. Then, mainly this change affecting some parameters like shape, size, position, color, state, internal composition. So these are the parameters on which the change is happening. Then we started a type of changes: irreversible changes, irreversible changes, physical changes, chemical changes. Okay, isme humne reversible change ke bare mein padha kiya. Reversible change matlab kya hote hai? Reversible change mein jo एक्चुअल स्टेट में हमको वापस आ सकते हैं. ओके, वी कैन रिवर्स दैट चेंज. ए चेंज दैट कैन बी रिवर्स्ड टू ऑब्टेन द ओरिजिनल मटेरियल, दैट इज नोन एज रिवर्सिबल चेंज. लाइक वी आर हीटिंग द आइस, इट विल टर्न इनटू वाटर. एंड अगेन इफ यू आर कूलिंग इट, व्हाट विल हैपन? इट विल बिकम आइस अगेन. सो दैट इज ए रिवर्सिबल चेंज. रिवर्सिबल चेंज में हमको एक्चुअली ओरिजिनल सब्सटेंस हमको वापस मिल सकते हैं. ओके, सो दैट आर रिवर्सिबल चेंज. सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न इररिवर्सिबल चेंज. ओके, इररिवर्सिबल चेंज. सो लेट अस सी. सो इररिवर्सिबल चेंज का मतलब यही है, ए चेंज इन ए सब्सटेंस विच कैनॉट बी चेंज्ड बैक इनटू इट्स ओरिजिनल स्टेट. ओके, ए चेंज in which the substance which cannot be changed back into its original state. Reversible change mein humne bola humko jo original matter ka state mein wapas aa sakte hai, lekin irreversible changes iska ulta hote hai. Irreversible change mein agar ye change ho gaya to humko wapas wo actual state mein wapas nahi aa sakte hai. Okay, irreversible change matlab जब ये चेंज होते हैं, चेंज होने के बाद हमको जो एक्चुअल स्टेट, जो पहला स्टेट में हमको वापस नहीं आ सकते हैं, दैट काइंड ऑफ चेंजेस आर नोन एज इररिवर्सिबल चेंज. ओके, सो चेंज इन ए सब्सटेंस विच कैनॉट बी चेंज्ड बैक टू इट्स ओरिजिनल स्टेट, दैट इज नोन एज इररिवर्सिबल चेंज. सो लेट अस सी सम एग्जाम्पल्स. Like if you are pricking an inflated balloon, एक balloon को हमने prick किया तो क्या हो जाएगा? It will burst, right? So we cannot get the balloon back in its original shape. Then one another example, like if you are boiling an egg, एक अंडा हमने boil किया तो क्या हो जाएगा? Then after we cannot get it back in its original raw form. अगर हमने cool किया तो वो वापस वो उसका रॉ फॉर्म में हमको मिलेगा? नहीं मिलेगा. ओके, सो दीस आर इररिवर्सिबल चेंजेस. दीस आर इररिवर्सिबल चेंजेस मतलब इसमें, ये चेंजेस में हमको इसका एक्चुअल स्टेट में वापस नहीं आ सकते हैं. ओके, देन फॉर एग्जांपल इफ यू आर बर्निंग ए शीट ऑफ पेपर, एक पेपर को हमने जलाया तो, बर्न किया तो, इट विल चेंज इन टू एश. वी कैन नॉट मेक और वी कैन नॉट रिप्रोड्यूस दैट पेपर फ्रॉम दैट ऐश. वो ऐश से हमको पेपर नहीं बना सकते हैं, राइट? देन सीडलिंग कैन नॉट चेंज बैक इन टू ए सीड. ए बर्ड दैट हैज ब्लूम्ड इन टू ए फ्लावर, वी कैन नॉट चेंज इट बैक इन टू ए बर्ड. लाइक केड, वी कैन नॉट चेंज बैक केड इन टू मिल्क. ओके, सो दिस आर एग्जाम्पल्स ऑफ रिवर्सिबल इररिवर्सिबल चेंजेस. सो इररिवर्सिबल चेंजेस का आइडिया यही है एक्चुअली, इधर ये चेंज होने के बाद हमको ये वापस उसका पहला स्टेट, उसका एक्चुअल स्टेट कौन सा हुआ था, वो एक्चुअल स्टेट में नहीं आ सकते हैं. ओके, ए चेंज इन विच द मटेरियल कैन नॉट बी चेंज्ड बैक टू व्हाट वाज इट्स ओरिजिनल
form, that is called irreversible change. Okay, so now let us do an activity. Page number 69, there is one activity, activity 5. So they have written some changes. We have to classify it into reversible or irreversible. So if it is reversible, we have to write reversible change. If it is irreversible, we have to write irreversible, right? So let us see. First one is folding a paper to make a boat. हमने एक पेपर फोल्ड करके इससे एक बोट बनाता है. ये रिवर्सिबल है और इरिवर्सिबल है. ये रिवर्सिबल चेंज है, सही है ना? जो बोट हमने बनाया उसको वापस हमने अनफोल्ड किया तो हमको क्या मिलेगा? हमारा एक्चुअल स्टेट, मतलब जो पेपर मिलते हैं. सो दैट इज़ ए रिवर्सिबल प्रोसेस. यू हैव टू राइट रिवर्सिबल. सेकेंड वन दैट इज़ चेंजिंग ग्रेन इंटू फ्लोर. ग्रेन से हमने फ्लोर बनाता है, उसको मिल में जाके हमने फ्लोर बनाता है. सो वी कैन नॉट मेक और वी कैन नॉट चेंज बैक दैट फ्लोर इनटू ग्रेन. वो फ्लोर से हमको वापस ग्रेन नहीं बना सकता है. सो दैट इज़ ए इरिवर्सिबल प्रोसेस. अंडरस्टूड? देन द नेक्स्ट वन इज हीटिंग मिल्क. मिल्क को हमने गर्म करता है. सो मिल्क को गर्म किया तो बाद में वापस ये कूल हो जाएगा, वापस इसका पहला स्टेट में आएगा. सो दैट इज़ ए रिवर्सिबल प्रोसेस. स्ट्रचिंग ए स्प्रिंग. स्प्रिंग को स्ट्रच किया तो क्या हो जाएगा? दैट इज़ ऑल्सो वन रिवर्सिबल प्रोसेस. उसको हमने छोड़ दिया तो वापस उसका एक्चुअल स्टेट में आएगा. लाइक दैट यू हैव टू राइट दैट ओल्ड टेबल. ओके, सो नाउ वी लर्नड रिवर्सिबल चेंजेस एंड इरिवर्सिबल चेंजेस. रिवर्सिबल चेंजेस पढ़ाई किया, irreversible changes पढ़ाई किया. So now let us move to another topic, that is physical change and chemical change. Okay, physical change and chemical change. इसमें physical change हमने आज पढ़ाई करेगा. So physical change में actually क्या होते हैं? Physical change में एक matter है, वो matter का कौन सा matter को वो change होते हैं, वो matter का size, shape, state. Okay, कौन सा मैटर को वो चेंज हो रहा है, वो मैटर का साइज नहीं है तो शेप और स्टेट ये बदल जाता है. लेकिन उसका इनर कॉम्पोजिशन और उसका इनर मैटर वो बदल नहीं होते हैं. अंडरस्टूड? फिजिकल चेंज में एक मैटर का साइज, शेप और उसका स्टेट बदल जाएगा, लेकिन एक्चुअली उसका जो इनर कंपोजिशन होते हैं, उसका इनर मैटर होते वो चेंज नहीं हो जाएगा. ओके, लेट अस टेक एन एग्जांपल. एग्जांपल देखे तो मेल्टिंग ऑफ आइस. आइस को हमने मेल्ट किया. ओके, मेल्ट होना मतलब पिघल जाना, है ना? सो मेल्टिंग ऑफ आइस इनटू वाटर. आइस मेल्ट हो गया तो इट विल बिकम वाटर. ये वाटर वापस आइस बन जाएगा, सही है ना? इसको कूल किया तो वो आइस बन जाएगा. So this is an physical change. Understood? Actually, इसका inner composition उधर change नहीं हो गया. Ice का inner composition वो change नहीं हो गया. उसका size, उसका shape और उसका state बदल हो गया. So ये ना. So this is a kind of physical change और this is a kind of reversible physical change. इसको हमने reversible फिजिकल चेंज कहते हैं. ओके, देन इफ यू आर स्ट्रेचिंग ए रबर बैंड. रबर बैंड को स्ट्रेच किया तो क्या होते हैं? उसका साइज और उसका शेप बदल जाएगा, लेकिन इसका इनर मैटर और इंटरनल कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होते हैं. सो दैट इज ऑल्सो वन फिजिकल चेंज. लेकिन वन थिंग, ब्रेकिंग ऑफ ए ग्लास. ओके, ब्रेकिंग ऑफ ए ग्लास देखो. एक ग्लास को हमने ब्रेक किया तो क्या हो जाएगा? उसका शेप और उसका साइज और उसका स्टेट बदल जाएगा, राइट? सो लेकिन उसका जो इनर मैटर और इंटरनल कॉम्पोजिशन ये चेंज नहीं होते हैं. सो दिस इज़ ए फिजिकल चेंज. ओके, ये एक फिजिकल चेंज है. लेकिन अंडर नॉर्मल कंडीशन वी कैन नॉट
चेंज बैक दैट ग्लास इन ब्रोकन ग्लास इन टू ए परफेक्ट ग्लास. सही है ना, जो ग्लास ब्रोक हो गया और सेवरल पीसेस हो गया, इसको हमने वापस उसका एक्चुअल स्टेट में, मतलब परफेक्ट ग्लास का स्टेट में हमको नहीं बना सकते हैं. सो दिस इज़ ए काइंड ऑफ इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज. ओके, इसको हमने इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज कहते हैं. सो इससे हमको क्या पता चलेगा, फिजिकल चेंजेस में रिवर्सिबल चेंजेस भी हो जाएगा और इरिवर्सिबल चेंजेस भी हो जाएगा, बट मोस्टली फिजिकल चेंजेस आर रिवर्सिबल चेंजेस. ओके, जो फिजिकल चेंजेस होते हैं मोस्टली दे आर रिवर्सिबल चेंजेस. सो इफ यू आर लुकिंग फॉर सम इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज, एस आई ऑलरेडी टोल्ड यू, ब्रेकिंग ऑफ ए ग्लास हमने ब्रेक किया तो इट विल टर्न इन टू सेवरल पीसेस, लेकिन दोनों का इंटरनल कंपोजिशन और इंटरनल मैटर दोनों का सेम ही. सही है ना, सो दैट इज़ ए इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज. देन इफ यू आर टीयरिंग ए पेपर इन टू पीसेस, हमने एक पेपर को टीयर करते हैं इन टू सेवरल पीसेस, इधर क्या होता है, इधर उसका जो साइज और उसका शेप सभी बदल गया. ओके, लेकिन जो वापस हमको वो पेपर नहीं बना सकते, सो दैट इज़ अ काइंड ऑफ इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज. देन चॉपिंग ऑफ ए वुड, हमने लकड़ी को कट किया तो ये भी एक इरिवर्सिबल फिजिकल चेंज है. ओके, सो टुडे वी जस्ट लर्नड इरिवर्सिबल चेंज एंड फिजिकल चेंज. ओके, इरिवर्सिबल चेंज पढ़ाई किया, फिजिकल चेंज भी पढ़ाई किया. फिजिकल चेंज में क्या होता है, फिजिकल चेंज में शेप साइज स्टेट बदल जाएगा लेकिन इसका इंटरनल कंपोजिशन इंटरनल मैटर बदल नहीं होते हैं. ओके, एंड मोस्ट ऑफ द फिजिकल चेंजेस आर रिवर्सिबल चेंजेस. मोस्ट ऑफ द फिजिकल चेंजेस आर रिवर्सिबल चेंजेस. ऑलराइट, सो लेट अस वाइंड अप टुडे. थैंक यू एवरीवन.